हाँ تخس تخس Era cambiado de vuelta. Cambiado de vuelta. यहाँ लगाया खोया जो डंडे हाथ में झटके से छोड़ देना झटके पड़ना बस का सफर भी बड़ा अच्छा है बस का भी बड़ा अच्छा है ना ये भी एक पिकनिक है बस वाली वापसी भी ऐसे आएंगे वापसी भी ऐसे आएंगे अच्छा Exclusively bus. वसीम बन रही है नहीं रे बन रही है नंबर आ रहे ना ऊपर बाबा मुझे तो नंबर नजर नहीं आ रहा ये वो वाला रास्ता जो नीचे से नीचे है हाँ याद है वो जो नीचे लेते हैं हाँ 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 हम उस रास्ते से जाएंगे अच्छा याद है तुम्हें नहीं याद हाँ ये नीचे से आए थे जो ये वाली पेपर लगे थे ऊपर हाँ तो उस रास्ते से नीचे अच्छा यहाँ कश्तियाँ थी हाँ नीचे वाला हाँ अच्छा हम वहाँ जाएंगे अच्छा हम दोनों इसलिए जल्दी भागे थे कि हम वो जगह गिरेंगे अच्छा नहीं ये पहले वैसे हमसे पहले खड़ी हुई थी हाँ मैं तो लौट के आगे आया था हाँ हाँ इसमें अच्छा पापा आप चैनल बनाए या वीडियो बनाया करें बोला करें आप अच्छा हाँ आपको माइक दिलाया माइक लगाया मुझे तो आप करें बनाए मेरा तो चैनल बना हुआ तो आप वीडियोस अपलोड करा करें अच्छा हाँ उसको एडिट करें अच्छे से एडिट नहीं आती करनी चलो एडिट भी करें मैं वैसे डाल दिया तो सिखाना एडिट करना एक और आ गई अच्छा अभी एडिट करना सिखा देगा एडिट पास के वो तक वो तो सिस्टम पे होगी ना आगे कोई बैठा हुआ नहीं है मोबाइल पे हो जाती अच्छा ऊपर कोई बैठा हुआ हाँ हाँ तो पीछे बैठे हैं साइड में तो भी नहीं है अभी हाँ उतर गए यहीं से चढ़े हम हाँ यहीं से चले अच्छा वापस इधर ही आ गए बहुत लंबी हो गई बाबा हाँ अब पहुंच बंद कर लो हाँ हाँ